रानो, अंधेरा हो गया, अब क्या करें? घबराओ मत, उस्ताद जी ने कहा था सोने का अमरूद, मुझे वो तोड़ना होगा, लेकिन अंधेरे में देख नहीं पा रही। रानो, मैं उल्लू हूँ, अंधेरे में देख सकता हूँ। मेरी आवाज सुनो, मैं तुम्हें रास्ता बताऊंगा। ऊपर और ऊपर, बाईं डाल। अब दाईं तरफ, रुको। घुप अंधेरा, रानो अकेली। नीचे से लड़ाई की आवाजें आ रही थी। माँ, मैं डर रही हूँ, लेकिन हार नहीं मानूंगी। तभी अंधेरे में एक सुनहरी चमक दिखी। वही है रानो, जाओ, बस दिल में प्यार रखो। रानो आगे बढ़ी, पंजे अमरूद को छूते ही माँ, ताकत दो। बूम! पूरा जंगल रोशनी से भर गया। सोने के अमरूद की रोशनी इतनी तेज थी कि दुर्गो का काला तूफान छट गया। दुर्गो की आंखें चुंधी आ गई, उसके हाथ कौपने लगे। ये क्या हो रहा है? रोशनी? नहीं नहीं, मेरा जादू, मेरा काला जादू कहाँ गया? गया, तेरा जादू गया दुर्गो। अब क्या करेगा तू? रानो, ये तुमने किया? तुम एक छोटी सी चिड़िया? दुर्गो, मैं छोटी हूँ, लेकिन अकेली नहीं। मेरे दोस्त है, मेरा पेड़ है और मेरे दिल में प्यार है। तुम्हारे पास जादू था, लेकिन कोई दोस्त नहीं था, इसीलिए तुम हारे। मैं हार गया। सोने के अमरूद की रोशनी ने दुर्गो को छुआ और वो एक छोटे से काले पत्थर में बदल गया। बस। वो गया? सच में? हाँ बच्चों, जादू हमेशा प्यार से हारता है। सूरज उगा, जंगल के सारे जानवर, हिरन, तोते, बंदर, भालू सब बाहर आए। उन्होंने देखा कि जादुई पेड़ पहले से और ज्यादा हरा भरा हो गया था। रानो, रानो, रानो जिंदाबाद! अरे नहीं, ये सिर्फ मैंने नहीं किया, हम सब ने मिलकर किया। बिल्कुल, मेरे बीजों ने भी काम किया। और मेरे कानों ने खबर दी थी। और मेरे पानी ने आग बुझाई थी। और मैंने दुर्गो को रोका था। और रानो ने वो किया जो सिर्फ वो कर सकती थी, नेक दिल से सोने का अमरूद तोड़ा। रानो ने पेड़ को गले लगाया, पेड़ की पत्तियां खुशी से कांपी। शुक्रिया रानो बेटा, शुक्रिया।